कौन सी प्रजाति की खांसी है ये? देखा डॉक्टर साहब ऐसे ही खांसता रहता है दिन भर। इसका खांसी किसी तरह से ठीक कर दीजिए। अबे तू टेंशन मत ले, आज साले को ऐसा इंजेक्शन लगाऊंगा कि जिंदगी भर के लिए खांसी चला जाएगा। इसका पैर पकड़ो। इसको पता था इतना खतरनाक खांसी है तो इसको बांध कर रखना चाहिए था। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है।